दोस्तों, हर हर महादेव। बहुत मैंने वीडियो डाली। ये देखिए, हमारे यहाँ दूध फट गया था तो हमने इसको ये बना छान ली और बांध ली हूँ। आज इसका रसगुल्ला बनाएंगे। बहुत तीखा होगा और मीठा भी होगा। तब हम इसको दूध हमारा जो फट गया था हमने इसको ये कर ली थी, तो हम इसको ऐसे मसलेंगे। इसका रसगुल्ला बनाऊँगी। देखिए, इसको थोड़ा सा जोर लगाना पड़ेगा और हाथ के अंदर है मशीन, फिर भी लगाऊंगी ज़रूर। और आज इसका रसगुल्ला बनाऊँगी। देखिए दोस्तों, अभी हमने ऐसे हाथ से एकदम रगड़ लिए हैं, उसको मल लिए। अब हम छाछनी बनाने जा रहे हैं। तो अब हम देखिए ये पतला छाछनी के लिए कर रहे हैं। इतना पानी डालेंगे और हम थोड़ा मीठा गाढ़ा रहेगा बस। अब हम करेंगे गैस को जला देंगे दोनों गैस। मेरे यहाँ लाइटर नहीं है, लेकिन पतला छाछनी के लिए रखेंगे। अरे बड़ा मीठा। देखिए दोस्तों, एक वाटी है, ये वाटी भर के हम इसमें डालेंगे पतला छाछनी बनाने के लिए। इसमें डालेंगे, इसमें ज़्यादा डालेंगे, 2 डालेंगे। आपको नाप से बनाना। ये मीठा करेंगे, इसको पतला करेंगे। देखिए दोस्तों, अभी हम छाछनी बनाने के लिए रखें। अब हम मस्त गोला गोला बनाएंगे। देखिए दोस्तों, कितना सेम आकार गोला एकदम दुकान के जैसा बना रही हूँ ना। ये दूध फट गया तो अपन सोचते हैं कि दूध फट गया तो अब क्या करें। तो इसका कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। घर में शक्कर रहता है और उसको अपन बनाने का आप जैसा छोटा बड़ा बना सकते हो। ज़्यादा छोटा क्या करेंगे, अच्छा बनाएंगे मस्त बढ़िया बढ़िया। ऐसे सारा बना देखिए कितना मस्त। देखिए दोस्तों, हो गया हमारा मस्त गुलाब जामुन बन के रेडी। देखिए रसगुल्ला गोला गोला तैयार हो गया है। अब छाछनी हमारी ये तैयार हो रही, उधर भी तैयार हो रही। ये इलायची है, इलायची इसमें डाल देंगे। इलायची डाल दी है, तैयार हो रहा है। अभी हम इसमें डाल देंगे। देखिए दोस्तों, ऐसे ऐसा हम ये छाछनी में गुलाब जामुन रसगुल्ला हम डाल देंगे। ऐसे सब डाल देंगे। देखिए दोस्तों, ये देखिए हमारा मस्त फूल के एकदम ये हो गया। हमने पतला छाछनी में डाले थे। अभी हमने गैस बंद कर देंगे। देखिए कितना छोटा था कितना बड़ा हो गया है। अब हम इसको ऐसे रख देंगे ये ठंडा होने को, और ये गैस बंद कर देंगे। देखिए हमारी छाछनी तैयार हो गई है। ये देखिए मस्त, ज़्यादा टाइम नहीं लगा। अभी हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा ठंडा होने देंगे और इसको इसमें से निकालेंगे, निचोड़ के इसमें डालेंगे। लेकिन अभी 2 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। देखिए दोस्तों, ये कितना बड़ा बड़ा हो गया है। अब हम इसको निकालेंगे। ये गरम ही गरम है। इसको निचोड़ेंगे और इसमें डालेंगे। है ना इजी काम। देखिए दोस्तों, उसमें से हमने निकाल लिया। जैसे से पानी निचोड़ना है, देखिए ऐसे सारे निकाल लेंगे। देखिए निकल रहा है ना मस्त, और गोल गोल है। ऐसे निकल रहा है, कोई झंझट नहीं है, बहुत सुंदर है। ये 1 किलो की इसमें का दूध का है। कितना अच्छा बना है। और क्या है देखिए, एकदम पानी एकदम मस्त सॉफ्ट। क्या बोलते हैं इसको, सॉफ्ट। इंग्लिश तो अपने को आता नहीं है, सॉफ्ट। अब हम देखिए हमारा वो गर्म है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और ये हम अपना जो गरम गरम है रसगुल्ला डालेंगे। गरम गरम हमने ऐसा जो निचोड़ लिए हैं। अब हम ऐसे धीरे धीरे इसमें डाल देंगे। और देखिए पानी जो है वो साइड में रखने का, जो निचोड़े। अब ऐसे ही सब डाल देंगे। देखिए दोस्तों, हमने नीचे ही डाल दिए हैं कल। अब हम उसका ये डाल देंगे। और जो ये पानी है, हम पानी इसको डालना नहीं है। मस्त देखिए और छोटा छोटा बनाए थे, कितना बड़ा बड़ा हो गया है। एकदम दुकान के जैसा हो गया है ना, खाने लायक। मस्त फ्रिज में भी रख दो और खा लो। ये देखिए एक चुटकी ठुल्ला छोटा सा बचा था लास्ट में, वो भी ऐसे डाल दी हूँ। ये भी डाल दे रही हूँ।
ये भी डाल देंगे। देखिए पानी निकल गया है, मस्त एकदम गोल गोल है, मस्त एकदम मस्त दुकान के जैसा हो गया। ये देखिए इतना पानी निकला उसमें निचोड़ने के बाद, पतला छाछनी का था। देखिए ये रसगुल्ला को अभी हम रख देते हैं 5 मिनट के, इसके अंदर मस्त अंदर चला जाएगा। फिर हम आपको दिखाते हैं, इसको हम ढक्कन लगा देंगे, इसको 5 मिनट के रेस्ट देंगे। देखिए दोस्तों अभी हम खोल रहे हैं। वाह कैसा मस्त एकदम बस अपना पी लिया एकदम से। देखिए ये देखिए ये या और एक निकाल दूँ क्या? ये या देखिए अब हम इसमें थोड़ी चीनी प्यार से ऐसा डाल देंगे। इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा आ रहा है दोस्तों, ज़रूर बनाना, एकदम दुकान के जैसा लग रहा है। और निकालो और ऐसे खाओ। अगर मेरा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना। और मेरे पास मोबाइल नहीं रहता दोस्तों, बता दी, एक मोबाइल 3 जगह घूमता है, इसलिए वीडियो बना नहीं पा रही हूँ।